Radhika Gupta from Saraswati Vyas Shishu Vatika, Saidnagari. I will explain lesson 2, Adaptation in Animals and Plants for 5th class. Let's start. Second chapter, Adaptation in Animals and Plants. पौधे और जानवरों में adaptations. There are so many types of animals found in our surrounding. बहुत से जानवर हमारे चारों ओर पाए जाते हैं. Some are found on earth. कुछ पृथ्वी पर पाए जाते हैं. As lion, buffalo, goat, cat, horse, etc. जैसे कि शेर, भैंस, बकरी, बिल्ली, घोड़ा आदि. They are called terrestrial animals. ये terrestrial animal कहलाते हैं. Some animals are found in water. कुछ जानवर पानी में पाए जाते हैं. They are called aquatic animals. वे aquatic animals कहलाते हैं. As fish, crab, duck, whale, etc. जैसे मछली, क्रैब, बत्तख, व्हेल आदि. Some animals are found on land and eat water both. कुछ जानवर पृथ्वी पर और पानी में दोनों में पाए जाते हैं. They are called amphibians. वे amphibians कहलाते हैं. As frog, toads, turtle, etc. जैसे कि मेंढक, टोड, कछुआ आदि. Some animals are flying in the sky. कुछ जानवर आकाश में उड़ते हैं. They are called aerial animals. वे aerial animals कहलाते हैं. As eagles, crows, pigeons, etc. जैसे कि ईगल, कौवा, कबूतर आदि. Mostly plants are found on earth. अधिकतर पौधे पृथ्वी पर पाए जाते हैं. As मैंगो, नीम, जामुन, जैक फ्रूट etc. जैसे कि आम, नीम, जामुन, जैक फ्रूट आदि. Some plants are found in water also. कुछ पौधे पानी में भी पाए जाते हैं. As lotus, lily, hyacinth, duckweed, wolfia and pistia आदि. जैसे कि लोटस, लिली, हाइसिंथ, डकवीड, वोल्फिया और पिस्टी आदि. Write names of animals or plants according to table in surrounding. जानवरों और पौधों को लिख सकते हैं, हम उनका नाम लिख सकते हैं अकॉर्डिंग टू टेबल इन सराउंडिंग, नीचे दी गई टेबल के अनुसार. सीरियल नंबर, टेरेस्ट्रियल एनिमल्स, इक्वेटिक एनिमल्स, एम्फीबियंस एनिमल्स, एरियल एनिमल्स. फर्स्ट एग्जाम्पल टेरेस्ट्रियल एनिमल्स का है काउ, इक्वेटिक का फिश, एम्फीबियंस का टर्टल, एरियल एनिमल्स ईगल. इसी तरह सेकेंड एग्जाम्पल इन्होंने दिया है लॉयन, टर्टल, फ्रॉग, डव. थर्ड बफेलो, फ्रॉग, डैश, स्पैरो. आगे की टेबल में फिलिंग द ब्लैंक्स हैं, ये आप खुद भरना बाद में इन्हीं के अकॉर्डिंग जो एग्जाम्पल दे रखे हैं. नेक्स्ट है लाइन, मिलियंस काइंड्स ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म्स एक्सिस्ट ऑन द अर्थ. लाखों प्रकार की सजीव जीव एक्सिस्ट ऑन द अर्थ पृथ्वी पर पाए जाते हैं. मोस्ट ऑफ देम हैव एडजस्टेड वेल टू वेरियस क्लाइमेटिक कंडीशंस बट मैनी ऑफ देम कुड नॉट एडजस्ट एंड डेड. मोस्ट ऑफ देम उनमें से अधिकतर, हैव एडजस्टेड वेल टू वेरियस क्लाइमेटिक विभिन्न प्रकार के मौसम के अनुसार, कंडीशंस मौसम की कंडीशन के अनुसार अपने आप को एडजस्ट कर लेते हैं. बट मैनी ऑफ देम लेकिन उनमें से बहुत से अपने आप को एडजस्ट नहीं करते. एंड डेड और वे मर जाते हैं. फर्स्ट टॉपिक है एडेप्टेशंस. द एबिलिटी ऑफ एन ऑर्गेनिज्म टू एडजस्ट टू ए पार्टिकुलर एनवायरमेंट इज कॉल्ड एडेप्टेशन. वह योग्यता जीव की जो स्वयं को पर्टिकुलर निश्चित पर्यावरण के अनुसार अपने आप को एडजस्ट कर लेते हैं या बदल लेते हैं, वह क्रिया एडेप्टेशन कहलाती है. एडेप्टेशंस इन एनिमल्स, जानवरों में एडेप्टेशंस.
अडेप्टेशंस ऑफ एनिमल्स टू देयर हैबिटेट्स। जानवरों का हैबिटेट्स उनके रहने के स्थान के अनुसार जानवरों में अडेप्टेशंस। फर्स्ट है टेरेस्ट्रियल एनिमल्स। एनिमल्स दैट लिव ऑन लैंड आर कॉल्ड टेरेस्ट्रियल एनिमल्स। जानवर जो कि भूमि पर रहते हैं टेरेस्ट्रियल एनिमल्स कहलाते हैं। एज लायन, एलिफेंट, कैमल, काउ एट्सेट्रा, जैसे कि शेर, हाथी, ऊंट, गाय आदि। फीचर्स ऑफ टेरेस्ट्रियल एनिमल्स। टेरेस्ट्रियल एनिमल्स के गुण। टेरेस्ट्रियल, फर्स्ट पॉइंट है टेरेस्ट्रियल एनिमल्स हैव लॉन्ग लेग्स फॉर देयर मूवमेंट। टेरेस्ट्रियल एनिमल्स लंबी टांगें रखते हैं अपनी गति करने के लिए। सेकंड पॉइंट, दे हैव लंग्स फॉर ब्रीथिंग। वे फेफड़ों के द्वारा सांस लेते हैं। दे हैव एज वेल डेवलप्ड नर्वस सिस्टम। उनमें नर्वस सिस्टम डेवलप होता है। दे हैव स्पेशल फीचर्स टू एडजस्ट टू वेरियस क्लाइमेटिक कंडीशंस। उनमें विशेष फीचर्स होते हैं जो क्लाइमेटिक कंडीशन, मौसम के परिवर्तन के अनुसार बदल सकते हैं।